हेलो किसान भाइयों। आइए आपके लिए हम लेकर आए हैं बेस्ट क्वालिटी का जतरा। ये देखिए, इस जतरे में जो खूबी है वो दो तरह की है। ये बैक भी चलेगा और आगे से भी चलेगा। किसी को खाई में मिट्टी लगानी हो तो इसको बैक जोड़ सकते हैं। इसकी लंबाई 7 फुट और प्लेट की जो चौड़ाई है 22 इंची। 5 इंची का इसमें ब्लेड लगा हुआ है तो ये 27 इंची हो गया तैयार।